सबसे पहले इमरजेंसी स्विच को ऑन करेंगे, उसके बाद हाइड्रोलिक ऑन करेंगे। हमारा हाइड्रोलिक ऑन हो चुका है। उसके बाद हम मशीन में मैंडल को लगाएंगे। मशीन में मैंडल को लगाने के बाद हम यहाँ से क्लैंप को ऑन करेंगे। क्लैंप ऑन होने के बाद हमारा मैंडल टाइट हुआ है। उसके बाद हम स्पैंडल को ऑन करेंगे। जैसे ही हम स्पैंडल ऑन करेंगे हमारा स्पैंडल घूमने लग जाएगा। उसके बाद हम कटर को ऑन करेंगे। जैसे ही हम कटर को ऑन करेंगे उसमें से फ्लूइड ऑटोमेटिकली फ्लो होना चालू हो जाएगा। उसके बाद हम ऑटो ऑन करेंगे। जैसे ही हम ऑटो ऑन करेंगे हमारी स्लाइड आगे की तरफ आने लगेगी और मटेरियल हमारा कटने लगेगा।